तो हेलो दोस्तों, आ गया एक बार फिर से आप लोग के सामने। आज मैं आप लोग को सभी लोग को बता दूं, एक बहुत खुशखबरी की बात है कि जो दोस्तों लोग हैं सोशल मीडिया पे काम करके कमाना चाहते हैं पैसे बहुत सारा, उनके लिए बहुत गुड न्यूज़ और सोशल न्यूज़ अब बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ चुकी है। मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहता हूं कि मैं बता दूं कि हमारी यूट्यूब की तरफ से एक बहुत खुशखबरी न्यूज़ आ चुकी है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं कि जो पहले हमारे यूट्यूब को मोनेटाइज करने के लिए 1000 सब्सक्राइब और 4000 घंटा वॉच टाइम जो चाहिए होता था, वो अभी उन्होंने उसका कैटेगरी कम करके, मतलब उसका सब्सक्राइब कम करके वॉच टाइम भी कम कर दिया, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और बता रहे दोस्तों कि ये बहुत ही अच्छा उन्होंने किया, जो कि हम जैसे नॉर्मल यूट्यूबर बहुत ही आगे बढ़ सकते हैं और बहुत ही जल्दी सक्सेस हो सकते हैं, क्योंकि हमारा एक्शन अकाउंट बहुत ही जल्दी मतलब एक्सेस हो जाएगा और हमको बहुत ही जल्दी पैसा मिलने का चांसेस हो सकता है। तो हमारा हमारा व्यू जैसा बढ़ता है, हमारा सब्सक्राइब जैसा बढ़ता है, वैसा हमारा बहुत ही जल्दी मोनेटाइज हो सकता है। तो आपको बता रहे दोस्तों कि हमारे यूट्यूब ने ऐसा किया है कि जो सब्सक्राइब का पहले 1000 सब्सक्राइबर था और 4000 घंटा वॉच टाइम था, तो उन्होंने उसको कम करके अभी कर दिया 500 सब्सक्राइबर और 3000 घंटा वॉच टाइम कर दिया, जो कि बहुत ही खुशखबरी की बात है। और आपको बता रहे दोस्तों कि आप भी बढ़ सकते हो आगे। अब आपने